है फैमिली, अगर आपके पास कोई मदरबोर्ड या मोबाइल वाटर डैमेज कंडीशन में आता है तो आप उसे किस तरीके से क्लीन करते हो। नॉर्मली हम मोबाइल का बैक पैनल ओपन करके मदरबोर्ड को निकाल के फैल्कन 530 या फिर थिनर से उसको ब्रश की मदद से क्लीन कर देते हैं। बट अगर फोन ज्यादा वाटर डैमेज है तो उस कंडीशन में आप क्या करोगे। तो चलो आज एक ऐसे टूल के बारे में बताता हूँ जो कि आपके मदरबोर्ड को क्लीन करने में हेल्प करेगा। ये टूल प्रोफेशनली बहुत सारे जो मैकेनिक्स रहते हैं या जो कंपनी रहती है वो यूज करती है फोन को क्लीन करने के लिए, मींस मदरबोर्ड को क्लीन करने के लिए। ये टूल आपको मार्केट में अल्ट्रासोनिक नाम से अवेलेबल हो जाएगा। इसमें नॉर्मली आपको आईपी यूज करना है मदरबोर्ड को क्लीन करने के लिए। मदरबोर्ड को मशीन के अंदर रखने के बाद में थोड़ा आईपी अंदर डालना है एंड मशीन को चालू कर देना है, जिससे मशीन की जो अल्ट्रासोनिक वेव्स रहती है उससे फोन जो रहता है प्रॉपर क्लीन हो जाएगा। एट लास्ट आपको ब्रश मार के बोर्ड को क्लीन कर लेना है और मदरबोर्ड को